ये दूध खुद ही पीते हैं। ये देखो आदत हो गई, बर्तन में डाल के देना। बर्तन में नहीं है अभी, ऐसे ये अपनी मर्जी से पी रहा है। थाल में पिएंगे तो वो पी जाएगा। खाली एक वो पांडा करता है नखरे। इसको 4 पिला दो ना, 6 पिला दो।